एक सिगरेट दियो जरा। भाई साहब मैं ये कह रही हूँ, ये जो पीछे बगिया है ये तुम्हारी है ना? हाँ हमारी है। क्या करेगा? यार 2 अमरूद तोड़ लूँ क्या? तोड़ने का तो दूर, देखने का भी जुर्माना। जब चले जाए ऐसे। ए यार 2 अमरूद तोड़ने से तुम्हारे पेड़ों पे कोई दिक्कत थोड़ी हो रही है। दिक्कत? पूरी दिक्कत आ रही है। नाम भी मत ले लिया अमरूद तोड़ने का, वरना गांड ऐसी मारूंगा पटापट बोलेगी। ओ अंकल, थोड़ा प्यार से बच्चे से। बच्चे ने पूछ लिया, यही गलती हो गई। ना पूछता तोड़ लेता तो कुछ ना उखाड़ पाते तुम। आ जा बे तू। तू इतनी नक्शेबाजी दिखा रिया, तू तोड़ के दिखा दे। अरे हाँ भाई, पीटर गाड़ी चला। इसने गलत पंगा ले लिया। अर्जुन आ गया ना, आ गया अमरूद हाथ में। चल